हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू देसी टेस्ट। आज मैं आपको माइक्रोवेव में 5 मिनट में ढोकला बनाकर दिखा रही हूँ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए एक बाउल लीजिए, उसमें एक कटोरी बेसन का डालिए और उसी कटोरी के नाप से आधा कटोरी दही। दही का ध्यान रखिए, बहुत खट्टी नहीं होनी चाहिए और मीठी दही का यूज़ ना करें। उसी कटोरी के नाप से 1/4 कप हमें पानी डालना है। तो तीनों का मेज़रमेंट हमको एक ही कटोरी से या एक ही कप से करना है और अच्छी तरह से मिक्स करना है। ध्यान रखिए बिल्कुल भी लम्स इसमें नहीं रहने चाहिए, गांठें इसमें बिल्कुल ना रहें। अच्छी तरह से इसको मिक्स कीजिए। ढोकला बनाना बहुत ही इजी है, 5 मिनट में आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब मैंने अदरक और हरी मिर्च, अदरक को चॉप कर और हरी मिर्च को छोटा छोटा काट कर इसमें डाला है। उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। 1 चम्मच नमक और आधा चम्मच हल्दी पाउडर, इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अदरक को आप बारीक चॉप कर भी डाल सकते हैं और घिस कर भी डाल सकते हैं, तो अदरक का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अब इसमें हम 1 स्पून चीनी का यूज़ कर रहे हैं। अच्छा, सबको अच्छी तरह से मिक्स कर घोल बनाएंगे और 1 चम्मच ऑयल, 1 चम्मच तेल का यूज़ कर रहे हैं हम। सारा ये घोल बनकर हमारा तैयार है। तो चलिए माइक्रोवेव के लिए पैन में ऑयलिंग कर लेते हैं। तो पैन लेकर आप अच्छी तरह से उसमें ऑयल लगाकर चारों तरफ से उसको पेस्ट कर सकते हैं। आप चाहें तो डिस्पोजेबल में भी इसको बना सकते हैं। अगर आपके पास पैन नहीं है तो उसी सांचे तो हम इसमें आप 1 बड़ा चम्मच मैंने इनो का मिक्स किया है। ध्यान रखिए इनो बिल्कुल एंड टाइम पर ही डालेंगे, यानी कि ऑयलिंग करने के बाद जब हमको इस पेस्ट को इसमें पलटना है तभी हम इनो को इसमें डालेंगे, ताकि जो इसमें झाग आते हैं जिससे इसमें बुलबुले उठते हैं वो बैठे ना। तो इनो बिल्कुल लास्ट टाइम पे डालेंगे। तो चलिए इसको पैन में सेट कर लेते हैं। पैन में हमने ऑयलिंग कर ली है और इसमें अब हम ये घोल जो हमने तैयार किया है इसको हम डालकर सेट कर देते हैं। थोड़ा सा दोनों तरफ से हिलाते हुए आप इसको सेट कीजिए और इसे हम माइक्रोवेव में 4 मिनट के लिए मैं इसको रख रही हूँ बनने के लिए। अगर आपके पास ये पेन नहीं है तो आप डिस्पोजेबल जो इस टाइप से पेन होते हैं वो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसको मैंने 4 मिनट के लिए लगाया है। तो खोल के देख लेते हैं। देखिए 4 मिनट में ही मेरा ढोकला बन के तैयार है। अगर आपका ढोकला थोड़ा कच्चा रह जाए तो आप 1 मिनट और रख के उसको चला सकते हैं। तो आप देख सकते हैं छूकर कितना फ्लफ़ी बना है। तो इसमें डालने के लिए हम इसका पानी अब तैयार कर लेते हैं। जो ढोकला के लिए 1 स्पून ऑयल लीजिए। पैन मेरा गर्म हो चुका है, मैंने उसमें तेल डाला है और उसमें 1 चम्मच मैं सरसों का यूज़ कर रही हूँ। साथ ही हरी मिर्चें लंबी और बारीक कटी हुई और कड़ी पत्ता और धनिया पत्ता, सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। जब ये अच्छे से चटक जाएगा सारा, 1 से 1 मिनट के अंदर आपको ये सारा चटक जाएगा मसाला। तो अब हम इसमें 1 कप पानी का यूज़ करेंगे। तो अब 1 कप जो है मैं पानी इसमें डाल रही हूँ। तो पानी के साथ इसमें हम 1 और चम्मच शुगर का यूज़ कर रहे हैं। तो ध्यान रखिए 1 चम्मच शुगर मैंने पहले यूज़ किया था और 1 चम्मच शुगर मैं अब डाल रही हूँ। अगर आप ज़्यादा ढोकला मीठा पसंद करते हैं तो आप शुगर की मात्रा बढ़ा सकते हैं। और फ्लेम को हम हाई कर देते हैं उबाल आने तक। 1 से 2 मिनट हम इस पानी को उबाल देंगे। अब जब उबाल आ जाएगा तो इसमें हम थोड़ा सा लेमन निचोड़ देते हैं। तो खट्टा मीठा फ्लेवर हमारे ढोकला का तैयार है। गैस को बंद करके अब हमारा ढोकला तैयार है। देखिए इसके ऊपर मैं इसे डाल रही हूँ। तो मैंने काट के पहले ही शेप दे दिया है ताकि बाद में इजीली आप उठाने में आपको इजी रहे। तो अभी थोड़ी देर में 1 से 2 मिनट में पानी इसमें सोख लिया है बिल्कुल। और अब आप इसको फ्रिज में रखेंगे तो ठंडा ठंडा आप परोस के खा सकते हैं। 5 मिनट में हमारा ढोकला, लगभग 5 से 6 मिनट में पूरा जो प्रोसेस इसका हो जाता है, बनकर तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो कमेंट सेक्शन में जाकर प्लीज़ कमेंट करिए और लाइक का बटन दबाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए ताकि मैं आपको नई नई रेसिपीज़ शेयर कर सकूँ। थैंक यू फ्रेंड्स फॉर वॉचिंग माई वीडियोज़।